हाय एवरीबॉडी, माय नेम इज विकास एंड वेलकम इन दिस वीडियो। और मैं आपका बहुत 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 आभारी हूँ कि आप इन वीडियो को देख रहे हैं और शेयर कर रहे हैं और मेरा चैनल आप बिल्कुल ही सब्सक्राइब कर रहे हैं और अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करने के लिए बोल रहे हैं। आपके इस स्नेह के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। और आज मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण, जिसको लोग नोटिस करते हैं, आप उसमें बिल्कुल भी गलतियां ना करें। अच्छी I'm so sorry, I'm so sorry, I'm so sorry. Yes, आपने देखा मैंने कुछ ऐसे साउंड्स क्रिएट किए। मैंने खासा अच्छी, मैंने छीका और मैंने हिचकी लिया। आपको कभी अंदाजा भी है पूरे दिन में आप कितनी बार करते हैं और उसके बाद आप बिल्कुल भी नहीं बोलते? और खासकर वहां पे जब आप अकेले ना हो, आपके साथ आपके दोस्त वहां पे बैठे हो और आप इस तरह के साउंड्स क्रिएट करते हैं, आप चीखते हैं, खांसते हैं, आप अपना गला साफ करते हैं, उस समय पे आपके साथ कुछ और लोग बैठे हैं और आप कुछ नहीं करते। तो उसके लिए मैंने बोला 3 बार आई एम सॉरी, क्योंकि मैंने 3 बार किया था। सो ये सबसे महत्वपूर्ण बात है जब आप लोगों के बीच में बैठे हैं और आप उनके साथ कुछ वार्तालाप कर रहे हैं, इस बीच में आप कोई बैड साउंड क्रिएट कर रहे हो। बैड साउंड आपके हाथ से कुछ छूट के गिर जाना, आपके हाथ से कप का गिर जाना, आपके हाथ से पेन का गिर जाना, उसका साउंड आना, आपका छींकना, आपका खांसना, आपका गला का ऐसे साफ करना, ये सब एक बैड साउंड्स कंसीडर किए जाते हैं और इसके लिए तुरंत बाद आपको सॉरी बोलना चाहिए। जी हाँ, अगर आपने छींका अच्छी सॉरी, तो नीचे से ही आपको वहां से सॉरी बोलना है इंस्टेंटली, वेट नहीं करना है, सॉरी बोलना है, चाहे आपके पास में कोई हो या ना हो। अगर आप इस तरह से प्रैक्टिस करते हैं तब ऑटोमेटिकली सॉरी आपके टंग पे आ जाएगा जब भी आप खांसेंगे सॉरी। तो जब भी आप खांस रहे हो, गला साफ कर रहे हो या अलग प्रकार का बैड साउंड्स आप क्रिएट करते हैं या आप फाट करते हैं, तो उस समय पे भी आपको सॉरी बोलना चाहिए। ओके, आप कभी भी ध्यान रखिए, कभी भी आप लोगों के साथ बैठे हैं और आप इस तरह के बैड साउंड्स क्रिएट कर रहे हैं तो आदत डाल लीजिए सॉरी सॉरी अच्छी सॉरी, ओह आई एम सो सॉरी, ओह शिट सॉरी। आई होप मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। अगर आप छींकते हैं तो अच्छी सॉरी, अगर आप खांसते हैं तो सॉरी, अगर आप निकाल ले रहे हो तो सॉरी, राइट। तो जब भी आप इस तरह का कोई भी बैड साउंड क्रिएट करते हैं, आपके हाथ से छूटता है कोई चीज या कुछ भी, तो आपका फर्ज बनता है आप वहां पे सॉरी बोले, क्योंकि आपका ये बैड मैनर्स हो सकता है और सामने वाले को ये अजीब लग सकता है, राइट। थैंक यू वेरी मच। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और फेसबुक पे भी शेयर करना और मेरी लिंक सबको भेजना प्लीज। थैंक यू वेरी मच। अगर आप ये वीडियो सीख सकते हैं तो आप सीख जाइए। आप सॉरी बोल सकते हैं वहां पे, आप आई एपोलोजाइज बोल सकते हैं, यस आई एपोलोजाइज फॉर माई मिस्टेक। आप सॉरी बोलेंगे तो बहुत अच्छा साउंड जाता है। तो जब भी आप बैड साउंड क्रिएट करते हैं तो आप सॉरी बोलिएगा। और आगे ही मैं आपको इस तरह की वीडियोस देखते रहा हूं, मैं उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं आपका कि आप इस वीडियोस को देख रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं और फॉरवर्ड करें। थैंक यू वेरी मच बडीज, बाय बाय, मिलते हैं।